हैदराबाद के पास 400 एकड़ जंगल है जहां बहुत से पक्षी और जानवर रहते हैं, पर शायद अब ये सब न बच पाए। अगर आप चाहते हैं कि इन्हें बचाया जाए तो आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो प्लीज। अब भी ध्यान नहीं दिया तो ये मासूम जीव हमेशा के लिए खो जाएंगे। सोचिए, अगर जंगल नहीं रहे तो ये पक्षी और जानवर कहां जाएंगे?